Morning, student. Myself, Professor Gada KSS from S&D College of Engineering and Research Center, Yola. So, student, we are learning the final year subject, that is the solar and wind energy. Up to the last lecture, we have seen some topics from the unit number 3, that is nothing but the solar photovoltaic and its applications. So, in the today's lecture, we are going to continue the same unit with the remaining topics. So let's see which topics we have covered up to the last lecture. Forming the PN junction solar cell and its application, structure of solar cell, types of modules of solar cell, then PV array, solar cell equations, fill factor and maximum power also we have seen. And lastly, we have seen equipment used in the solar photovoltaic plants. So the two topics are remember from the same unit, that is the regulator power supply and power conditioning equipments, that are the inverter and regulators that we have to see. In the today's lecture, we are going to continue the first remaining topic, that is the regulator power supply. So let's understand what is the regulator power supply. So regulator power supply, what they have said about that, we know that there are different types of electrical and electronic circuit which use the DC power supply. That means there are two types of power supply. AC means alternate power supply and DC means direct power supply. All of you understand? Universally, we cannot use the DC batteries due to expensive as well as require replacement when discharge. All of you understand? Why DC we don't use? Generally, we are preferring the AC supply, because it is a less expensive also and it does not require the batteries. But that DC power supply is expensive due to the requirement of batteries, and due to that replacement of battery, the cost is higher. So in this situation, we require the circuit which can change AC supply to DC supply. That means AC to DC we have to convert. A rectifier filter circuit includes a normal DC power supply. All of you understand? A normal DC power supply, that is the output, remains stable if the load is contrast. All of you understand? That means DC power supply, the voltage remains constant, output voltage remains constant though the load is varying. Although in several electronic circuit, it is extremely significant to maintain the DC power supply constant irrespective of alternate AC supply. That means there are some difficulties while regulating the power supply of AC supply to DC supply. All of you understand? So to reduce that, we have to use the regulated power supply. So let's see how we are going to maintain the regulated power supply. So block diagram for the regulated power supply is given here. If you see here, the block diagram of regulated power supply mainly includes a step down transformer. What is the first equipment? That is the transformer. Transformer are of the two types, step down transformer and step up transformer. So regulator power supply generally use step down types of transformer. Then after transformer, there is a rectifier that we use. Then DC filter we use, and after the filter, regulator is at the last point, and we will get the regulated power supply. That means we will convert AC into the DC volt. So here in the block diagram also, that all points are covered. The construction and working of the regulated power supply is discussed below. So that same points they have shown here. First one is a transformer, then rectifier, then smoothening means filtering, and at the last regulator is there, so which will give the regulated power supply. So if you see in this diagram, first AC input is there, that means 230 volt AC main supply is there, and at the last regulated 5 volt DC power is there. All of you understand? That means we have covered convert AC supply into the DC supply. That means we have got the regulated power supply. All of you understand what is the regulated power supply and why it is required and how we are going to make. सो यहाँ पे हमने एक बेसिक इसका डेफिनेशन लिख रखा है, इसके इंट्रोडक्शन के रूप में ही समझ लीजिए इसको. इंट्रोडक्शन के रूप में इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि इसको पूरे अच्छे तरीके से ये जो डेफिनेशन है यही इसको डिफाइन कर रहा है, ठीक है. तो हमने यहाँ पे लिखा है, ए रेगुलेटेड पावर सप्लाई इज एन इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस डैट मेंटेन कॉन्स्टेंट आउटपुट वोल्टेज
अगेंस्ट द वेरिएशन इन इनपुट वोल्टेज, लोड करेंट एंड टेम्परेचर। अब ये जो बात हमने लिखा है इसको बहुत अच्छे से समझिए। हमने लिखा है यहाँ पे कि जो रेगुलेटेड पावर सप्लाई है ये एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है जो कि कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज मेंटेन करने का काम करता है। अगेंस्ट द वेरिएशन किसके विपरीत, तो इनपुट वोल्टेज, लोड करेंट एंड टेम्परेचर के विपरीत। कहने का मतलब क्या है, अगर इनपुट वोल्टेज फ्लैक्चुएट कर रहा है, लोड करेंट चेंज हो रहा है या टेम्परेचर चेंज कर रहा है, उन सारे के अगेंस्ट में ये हमेशा आउटपुट वोल्टेज को कांस्टेंट मेंटेन रखता है। सो फाइनली अगर एक लाइन में बोला जाए कि रेगुलेटेड पावर सप्लाई क्या होता है, तो यहाँ पे हमने एक लाइन लिखा है, इट प्रोड्यूस द कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज। इस बात को दम दिमाग में अच्छे से रख लीजिए कि जो रेगुलेटेड पावर सप्लाई होता है वो क्या प्रोड्यूस करता है, कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज। इसका जो आउटपुट होगा वो कांस्टेंट होगा। अब इसको एक अच्छे से एग्जांपल से अब आप लोग को समझा रहे हैं जो कि इसका प्रैक्टिकल एग्जांपल भी है, ठीक है। ये जो रेगुलेटेड पावर सप्लाई होता है इसको मोबाइल चार्जर के अंदर में यूज किया जाता है, ठीक है। मोबाइल चार्जर या किसी भी तरह के चार्जर में यूज किया जा सकता है जहाँ पे बैटरी को चार्ज किया जा रहा हो, या फिर बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेज में जैसे टीवी में, म्यूजिक सिस्टम में, बहुत सारे जगहों पे इसको यूज किया जाता है। आप लोग जानते होंगे कि मोबाइल का जो चार्जर होता है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, मोबाइल का जो चार्जर होता है उसका आउटपुट वोल्टेज जो होता है वो कांस्टेंट होता है। इनपुट वोल्टेज उसका कितना भी चेंज हो जाए, आउटपुट वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अब चलिए रेगुलेटेड पावर सप्लाई को हम थोड़ा सा अच्छे से समझाते हैं। ये इसका ब्लॉक डायग्राम हमने बना लिया, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है इसका ये ब्लॉक डायग्राम है, ये इसका इनपुट साइड है, ये इनपुट साइड है जहाँ से इनपुट हम लोग देते हैं, और ये रहा इसका आउटपुट साइड, ठीक है। यहाँ से आउटपुट हम लोग ले लेते हैं। आउटपुट ऑब्टेन करने के लिए यहाँ पे एक लोड भी कनेक्ट कर देते हैं जिसका नाम RL है, ठीक है। थोड़ा सा इसको समझते हैं कि ये कैसे वर्क करता है, ठीक है, और रेगुलेटेड पावर सप्लाई होता क्या है। आप लोग को ये पता होना चाहिए कि जो, जैसे मान लो ये चार्जर है, मोबाइल चार्जर है, ठीक है। तो इसका जो इनपुट सिग्नल है ये मान लो 230 वोल्ट AC है, ठीक है। जो घर में हमारा सप्लाई आ रहा है वही इनपुट सप्लाई है जो कि अनरेगुलेटेड होता है। इसको हम लोग इनपुट को अनरेगुलेटेड भी बोल रहे हैं, अनरेगुलेटेड। आपको इस सारे वर्ड का मतलब भी पता होना चाहिए। अनरेगुलेटेड मतलब क्या है कि ये रेगुलेटेड नहीं होने का मतलब ये है कि 230 वोल्ट जो है आपका कांस्टेंट नहीं रहता, ये फ्लैक्चुएट करते रहता है। कभी 220 वोल्ट हो जाता है, कभी 210 वोल्ट हो जाता है, 190 वोल्ट हो जाएगा, कभी हो सकता है कि 235 वोल्ट हो जाए। तो इस तरीके से ये इनपुट हमेशा क्या होते रहता है, फ्लैक्चुएट होते रहता है। बट रेगुलेटेड पावर सप्लाई का जो आउटपुट है वो हमेशा मेंटेन रहता है। यहाँ जो आउटपुट वोल्टेज मिलेगा ये हमेशा कांस्टेंट मेंटेन रहता है। अगर मान लो मोबाइल चार्जर का एग्जांपल लिए हो तो ये 5 वोल्ट डीसी ऑलवेज मेंटेन रहता है। चाहे ये इनपुट वोल्टेज कितना भी फ्लैक्चुएट कर जाए, आउटपुट वोल्टेज हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो ये आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट मेंटेन करने का काम किसने किया, तो इसके अंदर में एक सर्किट लगा हुआ है, एक डिवाइस लगा हुआ है चार्जर के अंदर में जिसका नाम है रेगुलेटेड पावर सप्लाई। ऐसा बहुत सारा एग्जांपल है आपके मोबाइल चार्जर के अंदर में, लैपटॉप के एडाप्टर में, ये सारा रेगुलेटेड पावर सप्लाई ही यूज होता है जो कि आउटपुट वोल्टेज को मेंटेन रखता है, ठीक है। तो यहाँ पे तो हम लोग ये देखें कि इनपुट वोल्टेज फ्लैक्चुएट हो रहा है तो आउटपुट वोल्टेज मेंटेन होगा। तो बेसिक डेफिनेशन में हमने ये भी लिखा है कि मेंटेन कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज अगेंस्ट वेरिएशन इन इनपुट वोल्टेज। इनपुट वोल्टेज का तो हो गया, फिर हमने लिखा लोड करेंट। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ ये अगर मान लो लोड है तो इस पर जो करेंट फ्लो होता है इसी को लोड करेंट बोल रहे हैं। ये आपका वैल्यू चेंज हो रहा है, मान लो 2 एम्पियर का कोई करंट, सॉरी यहाँ से मान लो कोई 2 एम्पियर का करंट यहाँ से पास हो रहा था, अब इसका जो वैल्यू है वो चेंज हो गया, 2 से मान लो 3 एम्पियर हो गया या फिर 4 एम्पियर हो गया। कोई भी केस हो, मतलब आपका करंट, लोड करंट कितना भी चेंज हो, ये आउटपुट वोल्टेज कितना मेंटेन होना चाहिए, 5 वोल्ट ही रहना चाहिए। तो आपका वोल्टेज रेगुलेटर ये भी करता है, आप लोड करंट को कितना भी यहाँ पे वेरिएशन लोड करंट में देख लो, बट वोल्टेज हमेशा मेंटेन रहता है। लोड करंट इसलिए भी चेंज करता है, उसका बहुत सारा कारण हो सकता है। हो सकता है कि आप लोड को ही चेंज कर दो, जैसे RL है ना, तो RL मान लो पहले से 10 ओम यूज कर रहे थे,
ठीक है, या 10 किलो ओम यूज कर रहे थे। अब आरएल को चेंज करके मान लो 5 किलो ओम का लगा दिए, तो ऑब्वियसली जब आरएल चेंज होगा तो करंट का भी वैल्यू चेंज होगा। यार कुछ भी हो जाए, ठीक है, ये लोड को कितना भी चेंज कर लो, आपका आउटपुट वोल्टेज क्या मेंटेन रहना चाहिए, कांस्टेंट मेंटेन रहना चाहिए। और इसको मेंटेन करने का काम कौन कर रहा है, तो रेगुलेटेड पावर सप्लाई कर रहा है। तीसरा चीज़ हमने लिखा है कि अगेंस्ट द टेम्परेचर, मान लो इसका वर्किंग टेम्परेचर बढ़ गया, इन्वायरमेंट का टेम्परेचर बढ़ गया, उस केस में भी ये आउटपुट वोल्टेज कांस्टेंट मेंटेन रहता है। तो इस तरीके से हम लोग इसको डिफाइन करते हैं, ये जो डेफिनेशन था उसी को अभी हम यहाँ पे डिफाइन कर रहे थे। अब आगे देखते हैं, थोड़ा डिटेल्स में आते हैं कि और इसमें क्या क्या है। तो रेगुलेटेड पावर सप्लाई में कौन कौन से कंपोनेंट्स यूज होते हैं, यहाँ पे हमने लिखा है कि बेसिकली यहाँ पे चार सर्किट्स या कंपोनेंट्स यूज होता है इसके अंदर में। पहला होता है ट्रांसफार्मर, जो कि जनरली स्टेप अप या स्टेप डाउन, सॉरी यहाँ पे स्टेप डाउन होना चाहिए, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज होता है। नेक्स्ट जो सेकेंड डिवाइस इसके अंदर में यूज होता है, रेक्टिफायर सर्किट यूज होता है। तीसरा फिल्टर सर्किट और वोल्टेज रेगुलेटर। इस तरीके से चार डिफरेंट डिफरेंट सर्किट्स को मिला के या इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स को मिला के हम लोग एक डिवाइस तैयार करते हैं जिसका नाम होगा रेगुलेटेड पावर सप्लाई। ये ब्लॉक डायग्राम है, ये बेसिक ब्लॉक डायग्राम है, बेसिक ब्लॉक डायग्राम ऑफ बेसिक ब्लॉक डायग्राम ऑफ रेगुलेटेड पावर सप्लाई है। ठीक है, यहाँ पे स्पेस कम है तो हमने लिख दिया RPS, रेगुलेटेड पावर सप्लाई। ये रेगुलेटेड पावर सप्लाई का बेसिक ब्लॉक डायग्राम है। इस डिवाइस के अंदर में जो डिवाइसेज या छोटे मोटे कंपोनेंट्स सर्किट्स यूज हो रहे हैं उन्हीं को इस तरीके से हमने कनेक्ट करके बताया है। ठीक है, तो आते हैं सबसे पहले कंपोनेंट्स में। यहाँ पे सबसे पहला जो कंपोनेंट्स यूज होता है वो है ट्रांसफार्मर, जनरली स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज होता है। इसका जो इनपुट होगा ये AC सप्लाई इनपुट होगा, जिसको अनरेगुलेटेड भी बोलते हैं। अनरेगुलेटेड होने का मतलब क्या है, ये फ्लैक्चुएट करते रहता है, ये कांस्टेंट नहीं रहता है, टाइम टू टाइम हो सकता है कि चेंज कर जाए। ठीक है, तो ये अनरेगुलेटेड पावर सप्लाई इसमें जा रहा है। सपोज करो कि ये 230 वोल्ट का AC सप्लाई है, 230 वोल्ट का AC सप्लाई है। अब 230 वोल्ट के AC सप्लाई का अगर वेवफॉर्म बनाओगे तो ये कुछ ऐसा बड़ा सा वेवफॉर्म बनाओगे, क्लियर है, इसका वेवफॉर्म भी तो बन सकता है ना। तो ये वेवफॉर्म हो गया ये इनपुट सप्लाई का। जब ये ट्रांसफार्मर से पास करेगा तो आप लोग जानते हो ट्रांसफार्मर, मान लो यहाँ पे स्टेप डाउन है, तो ट्रांसफार्मर इस वोल्टेज सप्लाई को क्या करेगा, इसको इसके वोल्टेज को कम कर देगा, स्टेप डाउन कर देगा। साथ ही साथ आप लोग ट्रांसफार्मर के बारे में जानते हो कि ये फ्रीक्वेंसी को और पावर को चेंज नहीं करता है। तो ये जो ट्रांसफार्मर यहाँ पे लगा हुआ है, ये जो 230 वोल्ट था, हो सकता है इसको डिजायर वोल्टेज में कन्वर्ट कर दिया, हो सकता है इसको 5 वोल्ट AC सप्लाई में कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे भी सिग्नल AC है, यहाँ पे भी सिग्नल AC है, दोनों का फ्रीक्वेंसी सेम होगा, पावर सेम होगा, यानी कि ट्रांसफार्मर का जो इनपुट सिग्नल है और आउटपुट सिग्नल है उसका फ्रीक्वेंसी पावर सब चीज़ सेम होता है, सिर्फ वोल्टेज के वैल्यू को चेंज किया। ये मान लो 230 वोल्ट था AC, अब इसको इसने ट्रांसफार्मर ने क्या किया, इसको 5 वोल्ट AC में कन्वर्ट कर दिया। कन्वर्ट करने के बाद ये जो 5 वोल्ट AC सिग्नल है वो पास करेगा कहाँ पे, रेक्टिफायर सर्किट से। जब रेक्टिफायर से ये 5 वोल्ट AC सिग्नल पास करेगा, तो रेक्टिफायर के बारे में आप लोग जानते हो, ये AC सिग्नल को पल्सेटिंग DC सिग्नल में कन्वर्ट करेगा। सपोज करो कि ये रेक्टिफायर कोई फुल वेव रेक्टिफायर है, तो फुल वेव रेक्टिफायर क्या करेगा, इसको पल्सेटिंग DC सिग्नल में इस तरीके से कन्वर्ट कर देगा। आया बात समझ में। और ये कन्वर्ट करने के बाद इसको हम लोग पल्सेटिंग DC सिग्नल बोलते हैं, दिस इज आवर पल्सेटिंग DC सिग्नल एंड दिस सिग्नल इज पासेस थ्रू द फिल्टर सर्किट। अब ये सिग्नल प्रोड्यूस करके फिल्टर सर्किट में भेजेगा। फिल्टर सर्किट के बारे में भी आप लोग जानते हो, ये AC रिपल्स को कम करने का काम करता है, यानी कि ये जो सिग्नल आया इसके वेवफॉर्म को ये चेंज कर जाएगा, इससे AC कंपोनेंट्स को रिजेक्ट कर देगा और DC कंपोनेंट्स को पास करेगा। तो हमने एक ऑलमोस्ट ये वेवफॉर्म बना लिया फिल्टर सर्किट के आउटपुट सिग्नल का। फिर इस तरह का सिग्नल रेगुलेटेड पावर सप्लाई से पास करेगा, यानी कि ये जो आउटपुट सिग्नल प्रोड्यूस किया ये सेंड कर देगा वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट को। वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये क्या करता है, यहाँ पे ये RL के अक्रॉस
कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज मेंटेन करने का काम करता है। इसका जो आउटपुट वोल्टेज होगा वही फाइनली हमारा इस पूरे डिवाइस का आउटपुट वोल्टेज है। यहाँ पे वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट्स को हम लोग इस चैप्टर में और डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं। फिलहाल अभी इतना ही समझो कि ये मेंटेन करता है कांस्टेंट आउटपुट वोल्टेज, प्योर डीसी सिग्नल मेंटेन करता है। अगर ये वोल्टेज आउटपुट आउटपुट में अगर रेगुलेटर सर्किट अगर यहाँ पे नहीं लगाते हो तो वो भी मैं बता देता हूँ कि क्या होगा। अगर इसको यहाँ से रिमूव कर दोगे तो इस रेगुलेटेड पावर सप्लाई का नाम हो जाएगा अनरेगुलेटेड पावर सप्लाई। क्यों होगा वो भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग। एक्चुअली होता है क्या है, अगर मान लो इनपुट यहाँ से फ्लक्चुएट किया 230 के जगह पे 210 वोल्ट हो गया, 210 वोल्ट होगा तो ऑब्वियसली ये ट्रांसफार्मर क्या करेगा, ये 5 वोल्ट एसी जो प्रोड्यूस कर रहा था अब 210 होगा ट्रांसफार्मर का इनपुट, तो ये दो तो उसके बदले ये पाँच सॉरी तीन 230 वोल्ट के बदले 5 वोल्ट एसी प्रोड्यूस कर रहा था तो 210 वोल्ट के बदले हो सकता है कि ये 3 वोल्ट का एसी प्रोड्यूस कर दे, 3 वोल्ट का ओनली 3 वोल्ट का एसी प्रोड्यूस कर दे। उस केस में इसका भी एम्पलीट्यूड घट जाएगा ऑब्वियसली, फिर इसका भी वैल्यू घट जाएगा और फाइनली आउटपुट का भी वैल्यू घट जाएगा अगर ये नहीं रहता तो। बट ये वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट यहाँ पे होने के कारण यहाँ से कितना भी फ्लक्चुएशन हुआ ये अगर इसका आउटपुट 5 वोल्ट है तो ये 5 ही वोल्ट मेंटेन रखेगा। और आगे क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं अनरेगुलेटेड पावर सप्लाई और वोल्टेज रेगुलेटर भी डिटेल्स में पढ़ने वाले हैं कि ऐसा कैसे इसने मेंटेन कर दिया 5 वोल्ट। ठीक है, चलिए इसको एसी के बारे में, ये ट्रांसफार्मर रेक्टिफायर सर्किट फिल्टर सर्किट वोल्टेज रेगुलेटर सर्किट का ही यहाँ पे बेसिक फंक्शन लिखा है हमने जो कि आप लोग ऑलरेडी जानते हो, इसको अच्छे से पढ़ लोगे आपको समझ में आ जाएगा। सो एक बार मैं फिर से रिवीजन करा देता हूँ। रेगुलेटेड पावर सप्लाई का काम है अनरेगुलेटेड पावर को रेगुलेटेड में कन्वर्ट करना। आप ऐसे समझ लो अनरेगुलेटेड हुआ जिसका वोल्टेज वैल्यू चेंज हो, अनरेगुलेटेड को कन्वर्ट करता है रेगुलेटेड में अगेंस्ट द वेरिएशन ऑफ इनपुट वोल्टेज लोड करेंट एंड टेम्परेचर। ठीक है, ये सारा इसका एप्लीकेशन भी मैं बता चुका हूँ। इसका एप्लीकेशन जो है वो आपके मोबाइल चार्जर के अंदर में है, फिर आपका जो लैपटॉप का एडाप्टर होता है उसके अंदर में इसको यूज किया जाता है, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स या डिवाइस हमारे घर में यूज हो रहे हैं, टीवी है, म्यूजिक सिस्टम है, उन सारे में इसका एप्लीकेशन